वेलकम बैक टू आवर चैनल गाइस। और मैं कल गया था अपना पीसी बिल्ड करवाने। तो वैसे तो आज डेट चेंज हो चुकी है, बट मैं कल का बता रहा हूँ। कल मैं गया था पीसी बिल्ड करवाने। तो यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो है पार्सल होके आया था। तो ये जो है अपना कैबिनेट आ चुका है। कैबिनेट को भैया ने निकाल दिया है बाहर की तरफ, ये उल्टा रख रखा है, इसको कर दिया सीधा। उसके बाद अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ कुछ क्लिप्स जिसमें इसको बिल्ड किया जाएगा। उसके बाद घर जाएंगे, घर जाने के बाद इसको सेटअप करेंगे। बाकी आज तो मैं इतना सा पार्टी दिखाऊंगा आगे का, और बाकी नेक्स्ट व्लॉग में जो है हम इसको प्रॉपर घर पे खोल के उसके बाद देखेंगे। तो ये जो है कुछ कंपोनेंट्स आप देख सकते हो, गीगाबाइट वगैरह ये सब चीज़ें। बाकी डिटेल वीडियो इन पे मिल जाएगी, आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरी नहीं है। तो अपना पैनल जो है उसको खोल दिया है। अभी मैं आपको कुछ क्लिप्स दिखाऊंगा जहाँ पे ये लोग इनको सेटअप करने वाले हैं। तो अभी आप देख सकते हैं भाई साहब ने इसका पैनल तो खोल दिया है, साइड वाला स्क्रू कर दिया है। और ग्लास पैनल अभी इसका लगभग उतार ही दिया होना, अभी इसके अंदर फिट हो गया। बाकी सामान तो देख सकते हैं, एक पेन पीछे की तरफ लगा हुआ है और सामने की तरफ 3 पेन है, नीचे की तरफ इसमें जो है बाकी का सामान ऐड होने वाला है। तो ये आ चुका है अपना ग्राफिक कार्ड, आप देख सकते हैं ग्राफिक कार्ड अपना, जो कि मेनली हमें यूज करना है। उसके बाद ये अपनी पावर सप्लाई है जिसको भैया जो है फिट कर रहे हैं 550 वाट की 18+ ब्रॉन्ज जो है गीगाबाइट की तरफ से। तो स्क्रू भैया इसको जो है भैया भी स्क्रू कर रहे हैं। तो इसको स्क्रू करने के बाद आगे के जो कंपोनेंट्स है बाकी के उनको करेंगे। अभी इसको स्क्रू कर रहे हैं, 4 जो है इसमें आते हैं। इतनी सारी केबल्स हैं, देख सकते हो आप, केबल हो गई है। यहाँ पे कुछ कैबिनेट की हैं, कुछ वो हैं। ये टेंशन की कोई ज़रूरी नहीं है। यदि आप भी ऐसे बिल्ड्स करवाना चाहते हैं, इसमें इंटरेस्टेड हो, तो कोई टेंशन की बात नहीं है। मैं आपको प्रॉपर गाइडेंस दूँगा कि किस तरीके से मैंने करवाया था, क्या प्रोसेस रहता है, कैसे आप सस्ते में जो है अपना बिल्ड करवा सकते हो, वो सब चीज़ें। तो अपना जो है मदरबोर्ड है उसको भैया ने निकाल लिया है। अभी इसमें लगा रहे हैं SSD ग्राफिक प्रोसेसर, इन्होंने पहले लगा दिया, वो थोड़ा कैप्चर नहीं हो पाया, कट गया था बीच में। अभी इस पे लगा रहे हैं इसका स्टॉक कूलर। तो अभी इसको भी जो है स्क्रू करने वाले हैं। उसके बाद तो ज़्यादा तो इसको कसने की ज़्यादा ज़रूरत होती नहीं है। इस पर वो जो है हीट वाला वो लगाते हैं सॉल्यूशन। उसके बाद जो है तो कस देते हैं थोड़ा थोड़ा, ताकि वो दोनों का कांटेक्ट हो जाए, ताकि हीट सिंक को जो है वो उसकी हीट मिल जाए। तो ये कुछ सिस्टम रहता है इसका। आपको एक चीज़ ध्यान रखनी होती है कि आपको जो है ZX पैटर्न बनाना होता है इसमें जब भी आप। तो अभी इसकी कूलर की जो पिन है उसको लगा दी है। उसके बाद ये आ चुका है अपना ग्राफिक कार्ड गीगाबाइट 1650 4GB DDR6। तो इसके पीछे से ये निकाल दिए भैया ने। अभी इसको जो है फिट करेंगे। उसके बाद उसके लिए पीछे वाली साइड जाली तोड़नी पड़ेगी। तो भैया देख रहे हैं इसमें कौन सी क्या तोड़नी पड़ेगी, उस हिसाब से इसके पीछे वाली जो जालियाँ आप देख रहे हैं उनको तोड़ेंगे। और पहले देखेंगे कि कौन सी तोड़नी है, ताकि कोई गलत ना टूट जाए। उसके बाद तोड़ के उसके बाद इसको जो है फिट कर देंगे। अभी इसको भी जो है स्क्रू करने वाले हैं भैया, इसको स्क्रू कर देंगे। उसके बाद जो है ये फिट हो जाएगा अपना। उसके बाद इसको एक पावर देना पड़ेगा, तो पावर केबल पीछे से निकाल लेंगे। केबल मैनेजमेंट मेरे इस पीसी में ठीक ठाक हुआ है। वैसे इसकी स्पेसिफिकेशन की तो वीडियो कंप्लीट आ जाएगी अपने जो है टेक चैनल पे आ जाएगी। उसकी लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। तो शाम को घर लाने के बाद बहन से ये टीका वगैरह करवाया। बाकी मिलते हैं अगले व्लॉग।